अरे सा चलो देखना जल्दी से बहुत फिल्म तगड़ा देखती हूँ। सीन अरे होने वाला शाली है पीछे से तो यार। तब ये करूंगी। देखो मैं तो लड़कियां ऐसे भी ही हो तब रहा तब है करूंगी, सीन। क्या कर लेगी? ये देखो गाइस मैं बहुत पीछे तगड़ा जाके सीन हो रहा है मैं देखो। तब तब करूंगी। तो ये अभी पकौड़ी ये परेशान हो लड़की और जाएगी। इस हाँ दोनों अब ऐसे लड़कियों ही के बीच करती हूँ, बहुत इसके झगड़ा पीछे होने जाकर वाला है गाइस बैठती देखना। डब डब करती हूँ। अरे और कर मजा आ रहा है। लेकिन इस पकौड़ी को तो मजा आ रहा है। ये देखो पकौड़ी गाइस अपना बहुत गंदा तगड़ा मोजा सीन हो यहाँ रहा से है हटा ले। माई लाइफ माई रूल्स। अरे बहुत गंदा है। मैं अभी इसके पीछे जाकर मोजा सुंघा देता हूँ, मजा ही आ जाएगा। मैं अभी जाती हूँ। रुक जाओ चिंकी। क्या हुआ भगवान? अरे चिंकी उसे तुम मोजा सुंघाने जाओगी, वो तुम्हें ही पकड़ के सूंघ लेगा। भगवान फिर क्या होगा? रुको मैं समझा कर देखता हूँ। ये लड़के हट जाओ यहाँ से। माई लाइफ माई रूल्स। अभी इसे बताता हूँ। लेकिन इसे तो मैं 2 साल का सड़ा हुआ मोजा सुंघा दूंगा। अरे भगवान बहुत मजा आ गया। एक लाइक